गया है। तमिलनाडु सरकार की जांच में कफ सिरप में जहरीला केमिकल डाइथिलीन ग्लाइकॉल मिला था। कफ सिरप बनाने वाली कंपनी के दूसरे प्रोडक्ट्स पर भी बैन लगाया गया है। मध्य प्रदेश और राजस्थान से मासूम बच्चों की मौत की खबर ने पूरे देश को झकझोर दिया है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कफ सिरप के चलते बीमार हुए करीब 30 बच्चों को महाराष्ट्र के नागपुर में एडमिट किया गया था, जिसमें से अब तक 10 से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। मध्य प्रदेश के कई बच्चों का इलाज नागपुर में हो रहा है।